आज हम काढ़ा बनाएंगे और ये सर्दी के लिए होता है। ये काली मिर्च है, कूटेंगे। ये अदरक है, इसको भी कूटना है। और ये चाय पत्ती है, तुलसी है, कूटा हुआ अदरक है, और ये लौंग है, और कूटा हुआ काली मिर्च, अजवाइन और कलौंजी, और गुड़ डालेंगे इसमें। गैस चालू किए और ये पानी डाली। अभी हम इसमें थोड़ा गर्म हो जाएगा फिर सब डालेंगे इसमें। हाँ, तो अभी पानी थोड़ा गर्म हो गया है और इसमें काली मिर्च डाल दिए, और ये लौंग है, 7-8 लौंग है, और ये अजवाइन का तासीर गर्म होता है, सर्दी जल्दी जाता है। और ये कलौंजी, और ये अदरक, तुलसी का पत्ता, और ये चाय पत्ती। अभी इसमें गुड़ डालेंगे। कम रखिए आँच को, गैस का आँच कम रखना है। और ये गुड़, ये गुड़ हो गया। इससे क्या होता है ना, सर्दी चले जाता है, खांसी, सर्दी, खांसी और बॉडी पेन, सर दर्द वगैरह सब जाता है इससे। इसको अच्छे से उबालना है, 10-15 मिनट तक उबाल लो। इसका थोड़ा कम हो जाए फिर इसको आप पी सकते हो, पर ज़्यादा मत पीना क्योंकि ये गर्म बहुत करता है, सर्दी पूरा चले जाता है इसमें। हाँ, ये काढ़ा रेडी हो गया। मैंने गैस बंद कर दिया है, 10 मिनट रखी क्योंकि थोड़ा सा बना रही हूँ। अभी हम काढ़ा निकाल लेते हैं। ये है काढ़ा। ऐसे वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल को करें लाइक, फॉलो, शेयर एंड सब्सक्राइब।